कार्यान्वित किए जा रहे अखिल भारतीय आपात अलर्ट सिस्टम को जांचने हेतु भेजा गया है। इस सिस्टम का उद्देश्य सार्वजनिक सुरक्षा बढ़ाना और आपात स्थिति के दौरान समय पर अलर्ट प्रदान करना है। टाइम स्टैम्प: The 6th of October 2023, 12:33 PM 12। दोस्तों, अगर आपके पास भी सेम ऐसा ही कुछ नोटिफिकेशन आया है तो आप घबराइए मत। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक संदेश है जो कि एक आपदा प्रबंधन विभाग और दूरसंचार विभाग दोनों मिलकर के एक डिजास्टर मैनेजमेंट का इमरजेंसी अलर्ट जारी कर रहे हैं। ये मतलब चेक कर रहे हैं, सेटअप कर रहे हैं। सेटअप ठीक हो जाने के बाद ये पूरे ऑल ओवर इंडिया में लागू कर देंगे, जिसमें जब भी अर्थक्वेक आएगा या फिर कोई भी ऐसा आपदा आएगा तब गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी आपको सूचित कर पाएगा इसको ईजिली में। इससे घबराना, ये बिल्कुल सेफ़ है।